सरकार अपराध पर रोक लगाने का कोई भी प्रयास कर ले, मगर हालात जस के तस हैं। ताजा मामला यूपी के संभल से सामने आया, जहां एसएसपी संभल ने खुलासे में बताया कि रुपए के विवाद में एक रेलवे के गेटमैन रिटायर्ड मास्टर की हत्या कर दी और उसका शव जंगल में फेंक दिया। पुलिस ने हत्या का खुलासा करते हुए आरोपी गेटमैन के विरुद्ध मुकदमा दर्ज कर उसको जेल भेज दिया है। ये गुन्नौर में 24 नवंबर को एक रिटायर्ड स्टेशन मास्टर की हत्या कर दी गई थी, जिस संबंध में अज्ञात में मुकदमा पंजीकृत कराया था उनके पुत्र ने। और इस संबंध में मतलब ये बहुत तहकीकात और पुलिस द्वारा सुराग पतारसी करने के बाद इस हत्या का अनावरण किया गया, ये जो कि पुलिस की एक बहुत बड़ी कामयाबी है। हत्या करने वाला भी रेलवे में ही एक कर्मचारी था, राजकुमार, जिसके द्वारा ये बताया गया है कि इसकी रंजिश सिर्फ इसको लेके थी कि उनके द्वारा कुछ जांच शुरू कराई गई थी और इसने पूरा अपना बताया कि इसने किस तरह पहले उनको नशे में शराब पिलाई, उसके बाद नशे में ले जाके उनका मर्डर कर दिया। हत्या के पीछे एक मोटिव ये भी निकल के आया है, जो घर वालों ने, मृतक के घर वालों ने बताया कि 5 लाख रुपए इसने हत्याभियुक्त ने उधार लिए थे, जिसको ये यद्यप नकार रहा है, जो मुख्य मोटिव प्रतीत हो रहा है हत्या का। इस तरीके से हत्या का सफल अनावरण जो गुन्नौर पुलिस द्वारा किया गया है, पुलिस अधीक्षक द्वारा इसमें अनावरण करने वाली टीम को पुरस्कृत करने की घोषणा की। मतलब शिकायत भी करी गई थी, उससे बताया था, और पैसे का मामला भी है। हाँ, 2 मोटे बताए हैं। हत्या मतलब चूक जो की गई उसमें एक इसका हत्याभियुक्त का तो बताना ये है कि चूंकि उन्होंने 2 इंक्रीमेंट उनकी जांच की वजह से रुक गए थे, और जबकि उसके परिवार वालों ने, मृतक के परिवार वालों ने बताया कि 5 लाख रुपए उधार लिए थे, जो ये संभवतः देना नहीं चाह रहा है, जिसके पीछे उसने मर्डर कर दिया। योगी सरकार ने गड्ढा मुक्त प्रदेश का वादा किया था। गांव की बात तो दूर, शहर में भी जगह जगह गड्ढे दिखाई दे रहे हैं। जहां पर गड्ढा मुक्त हुआ भी था, वहां ज्यादा दिन तक नहीं चल पाया। वैसे ही नाम मात्र का गड्ढा मुक्त वादा सरकार का रह गया है। क्या इसी तरह से सरकार जनता के झूठे वादे करती रहेगी? कभी यहाँ मंत्री विधायक कोई आते हैं तो जब से सड़क बनी है यहाँ तलुक 2 बार विधायक हो से आर.के. वर्मा यहाँ झांके भी नहीं। गड्ढा इतना है कि जाके आप देखिए कितने गड्ढा है वहाँ। इलेक्शन में वोट लेने के लिए झुंझुना पकड़ा, बड़ी बड़ी बातें करते हैं, भूल जाते हैं। जब आते हैं वक्त तो साड़ी के बीच में देते हैं कि पैसा ले जाओ, मैं खरीद लेता हूँ, ऐसा करते हैं। अब आज तालुक जब से सड़क बनी, आज तालुक बने नहीं, बातें तो किए थे गड्ढा मुक्त हो जाएगा, मतलब आज तालुक गड्ढा मुक्त नहीं हुआ, आज तो 10 साल फिर होने वाला है। तो आप लोग इसी से आते जाते हैं? साइकिल से आते हैं, पैदल आते हैं, चलते हैं। महिला को भी दिक्कत होगा? महिला के तो डिलीवरी केस आता है तो रानीगंज भागते हैं। अच्छा, क्या नाम है आपका? मेरा नाम लालजी यादव है। गांव का नाम? धौलपुर। शाहजहांपुर जिले के पुआया तहसील में स्थित ग्राम तितुरा में कृष्णा एकेडमी विद्यालय में अमर शहीदों की याद में स्वास्थ्य शिविर का आयोजन किया गया, जिसमें जिले के प्रसिद्ध तथा अनुभवी डॉक्टरों द्वारा मुफ्त इलाज तथा दवाएं वितरित की गयी। पंडित राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाकुल्ला खान, रोशन सिंह, राजेंद्र लहड़ी के याद रहा है उसके उपलक्ष्य लगाया गया। इससे लोगों को सर फायदा होगा क्या कुछ? हाँ, इससे फायदा होगा, कम से कम थोड़ा मरीजों को फायदा होगा। थोड़ा बिस्मिल साहब, रोशन सिंह का उनका नाम लोगों ने लिया है, कुछ तो फायदे हो गए होगा। कॉलर लटका ली, लागे मवाली। भैया कॉलर क्यों लटका ली? अरे कॉलर गंदी होगी तो ज्यादा पाउडर लगेगा ना। चौंक गए कॉलर बाबू? पेश है नया और बेहतर टाइट प्लस, जो दूसरों के मुकाबले सिर्फ आधा लगे, निकाले जिद्दी मैल और शानदार सफेदी दे। व्हाइट प्लस हो तो टाइट प्लस हो।